गर्मी अपने पूरे शबाब पर थी और चाचू बंटू का हाल बेहाल। पंखा तो जैसे बस घूमने की एक्टिंग कर रहा था। बेचारे चाचू ने ठंडक की तलाश में फ्रिज को अपना बेस्ट फ्रेंड बना लिया। रोज फ्रिज का दरवाजा खोलते, सामने कुर्सी लगाते और कहते, चलो बेटा आज तू ही एसी है। लेकिन फ्रिज भी आखिर मशीन है, दिल तो उसका भी भर गया। एक दिन फ्रिज की स्क्रीन पर लिखा आया, ठंडा पानी बंद, ड्रामा बहुत हो गया। और उसी दिन चाचू ने आम खाया और चीख उठे, अरे ये तो गरम लावा है। अब बेचारे चाचू गली गली हाथ में पंखा लेके घूमते हैं और कहते हैं, दोस्तों सब्सक्राइब कर लो वरना अगली बार कूलर भी नाराज हो जाएगा।